हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे पेडिस्ट्रो मशरूम कितने दिनों में और कितने दिनों तक हार्वेस्टिंग किया जा सकता है। हाँ दोस्तों, ये जो पेडिस्ट्रो मशरूम होता है रेनी सीजन में लगभग 12वें दिन से हार्वेस्टिंग होना शुरू होता है। लगभग 12वें दिन और 13वें दिन में पहला हार्वेस्टिंग, उसके बाद 2 से 3 दिन गैप देता है दोस्तों, और लगभग 16वें दिन से 17वें दिन तक ये लगभग दूसरी हार्वेस्टिंग होता है। और ये जो पेडिस्ट्रो मशरूम है रेनी सीजन में बहुत ही अच्छा पैदावार देता है दोस्तों, और ये पेडिस्ट्रो मशरूम हेल्थ के लिए भी अच्छा है दोस्तों।